सर, ए भाई, छुट्टा नहीं, जाओ इधर भीख नहीं मांगना। Sandy, wait! He's the one whom I love. कल आपने मुझे बैड न्यूज नहीं गुड न्यूज दी थी पापा। इनका पहला कदम और आपको हार्ट अटैक। मैंने जिसको चाहा वो चाहकर भी कदम नहीं बढ़ सकता। आज योर लाइफ, हिज लाइफ, both are in my life. व्हील पहना पापा जी। We are lovebirds. But why do you stare like angry birds? We are a couple. A pair. Pair. Sandy, tell Papa about yourself, your hobbies. पापा जी, मेरी फेवरेट जगह पेरिस। फेवरेट स्पोर्ट पैराग्लाइडिंग। फेवरेट चप्पल पैरागॉन। फेवरेट फ्रूट पेयर। फेवरेट पंछी पैरट। बुखार आता है तो पैरासिटामोल खा लेता हूँ। हमेशा फिल्में पैरामाउंट की देखता हूँ। सेंटेंस में कभी बात नहीं करता हूँ मैं सिर्फ पैराग्राफ में बात करता हूँ। हर लाइन में पैर है लेकिन इसके पैर ही नहीं चलते। जी Papa, मतलब और क्या चल रहा है बेटा? और क्या चल रहा है? सब कुछ चल रहा है, सिर्फ मैं ही नहीं चल रहा हूँ। ये कैसे चलेगा? पापा, आपकी धड़कनें चलेगी जब यही नहीं चलेगा, इसलिए यही चलेगा। चल चल, चलाने के तेरे को यही चलाना क्या? Teddy, stop. Papa, Gracie, this is the man I love. Your son-in-law will see you and you'll get a heart attack. Isko dekho, bechara dekh nahi sakta. Go on, Teddy, meet Papa. Papa, love is blind. But in my case, the lover is blind. पापा। Teddy. पापा उधर है, वहाँ जाइए। Yes, that's Papa. हाँ पापा, केम शो। आई हैड अ फीलिंग कि आप मुझे देखकर मेरा निरोध करोगे। I mean विरोध करोगे। Teddy, अपने बारे में बताओ ना, your likes, your dislikes. हाँ, myself Teddy. मेरा फेवरेट कलर ब्लैक। मेरे दोस्त मुझे कानून बुलाते हैं क्योंकि कानून भी तो अंधा होता है ना पापा। मैं पत्ते भी खेलता हूँ ना तो ब्लाइंड ही खेलता हूँ। मैं पैदा भी आईसीयू में हुआ था। मेरी बैंक भी आईसीआईसीआई है। आईची शपथ पापा। एक मिनट, ये तेरे को कहाँ से मिला? Papa, we met on a blind date. अरे आँख खोल के देख बेटा, तेरे को दिखता नहीं कि इसको नहीं दिखता? पापा, लेकिन इसी वजह से अब मैं आपको पूरी लाइफ देख सकूंगी। देखा देखी में जो देखना था वो तूने नहीं देखा, और जो तूने देखा वो देखने लायक ही नहीं है। जरा आँख मार के देखो ने। कौन से? कौन है वो? वो आ गया, देखो वो आ गया। Meet my love, Bunty. Sarah. Papa, you were saying your son-in-law नहीं was... नहीं, मैं समझ गया। जिसको तूने आई लव यू बोला वो बोल ही नहीं पाता। मैं समझ गया। Okay. Love is cute. But In this case, the lover is mute. Oh. अपने बारे में कुछ बता।
My favorite song. ए, मुजरा चल रहा एबी सीडी मैं वो सीडी प्लेयर हूँ जिसका सिंगम खुजली जिसका स्पीकर फटा हुआ है। My sweetie, my Janu. वाह सुपर Teddy to your सरस। इस रूट के सभी लाइनें मस्त है। नो आईफोन, नो टॉक टाइम, नो बैलेंस। Papa, come on. Don't worry. Papa, think of the coincidence. हम बहनों ने सांड की आंख मार दी. We hit the bullseye. Let's take a selfie. Come on, Teddy. अब शादी तक हम सब एक साथ रहेंगे. Yeah. Wait, wait. क्या सोच रहा है टेडी? अरे जम मारना टेडी, डोंट वरी। पानी का आवाज आ रहा है, पानी का आवाज आ रहा है ना? फुल पानी है, फुल पानी है। देख, वार्म वाटर है, वार्म वाटर है। देख, आना, तू जम मार, मैं है इधर, हम लोग साथ में स्विमिंग करेंगे। क्या? अरे जम मारना। नहीं पापा, आज मैं जंप नहीं मार सकता। क्यों? आज मेरा उपवास है ना, पानी का उपवास। आज मैं पीता भी नहीं और नहाता तो बिल्कुल नहीं पापा। अरे तू जम मारना, पापा काउंट डाउन करता है। 1 2 3 लेने के पैसे। ये तो 100% अंडा ही है। Maria! Get the vacuum! Suck the ants from my pants! Oh my God! काट लिया। ये 200% चल नहीं सकता। काट लिया। For sure, Papa's gonna test you as well. काट लिया। ये तो सच में चल नहीं सकता. That's why he passed the test. Now you don't utter a single word, हाँ? एक word भी मुंह से नहीं निकलना चाहिए.
हेलो। काट दिया, फेंक दिया, घुसा दिया।